So good morning, hello and welcome back to the channel AC Expeditions. डाइल्यूट कब करेगा? हाँ कितनी देर बोला है? अच्छा, प्रोग्राम कुछ इस तरह है कि हम लोग कल रात में दिल्ली पहुंच गए थे, तो गाज़ियाबाद रुक गए थे और अब जो जिस काम से आए थे वो काम हो रहा है। और प्लस ये है कि दिल्ली आए और बेवकूफ़ ना बने, तो ये हो नहीं सकता। तो बहुत अलर्ट रहिए हमेशा जब भी आइए, क्योंकि जिस टैक्सी को गाज़ियाबाद से बुक करके हम लोग आए हैं, तो उसने क्या किया, वहाँ पे हमारा जो है वो एंड कर दिया, तो रूट को एंड कर दिया। और फिर वहाँ पे जब एंड हो गया तो यहाँ पे पेमेंट नहीं दिखा रहा था ऐप पे, तो उसने बोला 500, वैसे तो 432 हुआ था, तो 432 हुआ था टोटल, मगर वो बोल रहा था 568। तो हमने फिर बोला नहीं इतना नहीं है, तो खैर उसने 468 रुपीज़ लिए हमसे। इस बात का ध्यान रखें और अलर्ट रहें, क्योंकि जो है बहुत मतलब चोरी चमारी तो है ही हर जगह, मगर आप अलर्ट रहेंगे तो सही रहेगा, और ताकि कोई आपको वो ना कर सके, बेवकूफ़ ना बना सके यहाँ पे दिल्ली में। कि मुझे दिल्ली में जो है अराउंड जो है 5 इयर्स में रह के जा चुका हूँ, मुझे तो मालूम है, मगर तब भी वही है कि अलर्ट नहीं थे और जो है उसने ऐसा कर दिया। खैर कोई बात नहीं, 150 रुपये की बात नहीं होती, बट ये है कि जो है ये चीज़ से एक सबक मिला कि उसका स्क्रीनशॉट तो एटलीस्ट हमको ले ही लेना चाहिए था, क्योंकि वो एंड करेगा तो वो अमाउंट दिखाना बंद कर देगा, कहीं अमाउंट नहीं दिखा रहा था। तो हमेशा अलर्ट रहिए। भैया अपनी कैब ये 5302 RT, और अब हम लोग जाएंगे शिप्रा मॉल वापस। चलो भैया, गेट नंबर 5 के पास उतारना हम लोग को पीछे, ठीक है? नंबर 5 का आपका तो वो पास लगा रहता है ना, 156 करीब आएगा बिल आपका, पास से लगता भैया वो। अभी हम वहीं से आ रहे हैं भैया, वहीं से आ रहे हैं, इतना ही आया था 435 रुपया, जहाँ से हम आ रहे हैं अभी हमें पेमेंट किया 435 रुपया आया था। ये भाई अक्षरधाम मंदिर, तो काम कंप्लीट हो गया है, और जो है बाकी रिपोर्ट्स इसकी पूरी नॉर्मल आई है, और सब बढ़िया करते हैं ऊपर वाला भाई। और दूसरी चीज़ ये कि जो है दिल्ली हम लोग आए बहुत समय के बाद, तो इतना पॉल्यूशन है, इतना पॉल्यूशन है, मतलब आंख जल रही थी, बुरी तरह से आंख जल रही थी, और गले में अजीब सा लग रहा था। क्या बताया जाए, मतलब इसको कंट्रोल नहीं करेंगे तो आने वाले समय में बड़ी दिक्कत हो जाएगी। लोग को जाना है हापुड़ की साइड, और ये उधर राइट साइड मेरठ चला गया है। भाई मुरादाबाद अब बचा है यहाँ से अराउंड 120 किलोमीटर्स, और ये रास्ता सीधा हम लोग को पकड़ना है मुरादाबाद के लिए। दिल्ली वाले तो ब्लू स्काई देखने के लिए तरस जाते हैं, है ना आशु? मतलब कुछ नहीं दिख रहा भाई, मतलब हल्का सा भी ब्लू, थोड़ा थोड़ा हल्का सा शेड मार रहा है। इतना पोल्यूशन है, इतना पोल्यूशन है, बाप रे, बहुत ज्यादा। कैसे सांस लेते, कैसे जिंदा है यहाँ के लोग भाई।
ये कि मोड़ा है ये हाँ मोड़े ही है वो जो नीला वाला है नीला नीला वो हाँ मोड़े हैं कितने का है ये वाले 1200 रुपए के तो 1200 रुपए के फ्रेम पे ये लोहे के फ्रेम पे 2 शेप है इसमें वाइट में गोल वाले अच्छा कलर और मिल जाएगा अच्छा ठीक है अरे देख लो तर के नहीं देख लिया पूछ लिया देख लिया 1200 रुपए का ये मोड़ा इसमें लोहे का फ्रेम है हद कर दिया भाई साहब लेते हैं यहाँ बर्गर बर्गर खाओगे चलो ठीक है देख लेते हैं यहाँ बर्गर वर्गर में कौन सा क्या है ये भैया खिलाएंगे तो खा लेंगे। अरे खिला देंगे दोस्त मेरे चलो अच्छा बनाया है यार देखो ये आशु आशु ये वाली गाड़ी देखो कितना लंबा सीट है भाई यहाँ से शुरू हुआ है यहाँ ख़त्म गाड़ी देखो गाड़ी तो भैया इसको ग्रैंड झिलमिल ढाबा को हम पूरा 5 स्टार देंगे क्योंकि नीटनेस और मतलब क्लीन इतना था बाथरूम इसका तो जब कभी आप मुरादाबाद या इधर जाएं दिल्ली से मुरादाबाद की तरफ जाएंगे तो ये ढाबा पे ज़रूर रुकिए मतलब इतना साफ बाथरूम और जो है सब कुछ इतना नीट एंड टाइडी था कि मतलब एकदम तबीयत खुश हो गई तो हमेशा इसको ध्यान दीजिएगा ग्रैंड है झिलमिल ढाबा इसमें रुकिएगा ज़रूर अभी नया खुला है वो ग्रैंड झिलमिल ढाबा पैकेट मेरे हाथ में है साइड से मिल गया ये लोग यहाँ बैठे हुए हैं चलो ये पैकेट ही है लोग की बन गई है डाइनिंग रूम और ये आशु जो है कैसा है बताओ अभी खाए नहीं क्या अभी खाए तो बहुत अच्छा क्यों बोलने जा रहे थे लग ही रहा है लग ही रहा है हाँ वैसे तो लग तो रहा है मुलायम भी है यार चलो खाओ तो ये रहा अपना आज का जो है लंच कह दीजिए कुछ भी कह लीजिए इसको जो है मुरादाबाद आए और चिकन बिरयानी ना खाएं तो ये तो हो नहीं सकता ना और ये फेमस जो है अल क्या है उमर फूड यही वाला है ना हाँ यहाँ पे चिकन बिरयानी जो है बहुत फर्स्ट क्लास मिलती है और जो है देखते हैं कि क्या है एक नंबर हाँ एक्चुअली वो जो है गलत दुकान पे चले गए थे हम लोग और आगे जा रहे हैं आप जो है मुरादाबाद देख लीजिए आप लोग ये है मुरादाबाद भाई ये है मुरादाबाद भाई ये मुरादाबाद का हरतुला एरिया है हरतुला कहते हैं इसको और जो है एक्चुअली थोड़ा सा मतलब ऐसा है और भाई यहाँ पे आप खाने का आइटम एक से एक मिल सकता है आपको और अभी हम लोग जो ढूंढ रहे हैं वो है बिरयानी जो मेरी फेवरेट है बताएंगे नहीं क्या है बट मेरी फेवरेट है तो वो ढूंढते हुए जा रहे हैं आगे मिलेगी और ये हरतुला की रोड है ये मेन रोड है हरतुला की छोटे छोटे मार्केट भी हैं यहाँ पे जो है ये पूरा जो है लगा हुआ है ये भी देख लीजिए बताया 20-25 कदम इतना टाइम लगाया बोलने में मतलब 2-4 सेकेंड कि बिरयानी का होटल किधर है और जो उतनी देर में तो हम लोग पहुँच जाते हैं और ये भाई भी बेचारा परेशान है मेरा ये पीछे ये देख के तो समझ में आ रहा होगा कि मुरादाबादी बिरयानी है ये और जो है बाकी ये रायता वगैरह है अब ये स्पेशल भाई अब बताइए कैसा बढ़िया है कि नहीं बढ़िया है एकदम फर्स्ट क्लास नहीं बढ़िया बिरयानी है कि नहीं अच्छा ये नहीं बोलेंगे चलो ठीक है बाकी नहीं ठीक है ये तो है डेक वगैरह जो देख लीजिए चलो 15 रोटी होगी भैया नहीं दे दो मेरे 15 रोटी दे दो हम लोग मुरादाबाद पहुंच गए हैं और ये जो है मेरी आज जो है फूफी का घर है और ये फूफा बैठे हुए हैं और ये दोनों ये मूंगफली खा रहे हैं और बाकी हम लोग जो है चिकन बिरयानी ये देखिए इधर चिकन बिरयानी चल रही है और ये कह रहे हैं हम खाते नहीं है जबकि ईसाई आदमी है क्यों नहीं खाते हैं बताइए बस खा खा के थक गए इतना खा लिए कि थक गए तो नहीं खा रहे हाँ और मजा आ गया मतलब जैसे अब रहने को तो हम होटल में भी रह सकते थे मगर जो है जो ये सुकून घर में मिलता है ना वो कहीं नहीं मिलेगा आपको तो इसलिए जो फूफा का फ़ोन किया तो बोले कि जो है सीधा घर आओ तो ये मुरादाबादी बिरयानी जो है लेकर आए थे ये तो ये आज जो है हम लोग खा रहे हैं चिकन मुरादाबादी बिरयानी क्यों तो भाई अब इस व्लॉग को यहीं करते हैं एंड
और जो है मिलते हैं कल मुरादाबाद टू इलाहाबाद। और होप आपको ये सब वीडियो अच्छे लग रहे होंगे। और ये रहा अपना जो है रूम आज का। और बाकी ये ऑल्टर है अपना। और टिल देन बाय एंड गुड नाइट।